हालात बेहद तनावपूर्ण हो चुके हैं। एक और अपडेट इसको लेकर आपको दे रहे हैं। ईरान के इजराइल पर ताबड़तोड़ हमले जारी है। तो ईरान ने यरूशलेम पर क्लस्टर बमों से हमला किया है। देखिए, ईरान लगातार हमले करता जा रहा है। कुछ ईरानी मिसाइलों को इजराइल ने मार गिराया है। ईरान के हमलों के बाद यरूशलेम में सायरन बजे हैं। ईरान के इजराइल पर ताबड़तोड़ हमले जारी हैं। देखिए, लगातार हमले हो रहे हैं। ऐसे में ईरान के हमलों के बाद यरूशलेम में सायरन बजे हैं। कुछ ड्रोन को मार गिरा है। इजराइल का यह दावा है कि कुछ ड्रोनों को मार गिरा दिया गया है। ईरान लगातार हमले कर रहा है। तो देखिए, दोनों तरफ से हमले जारी हैं। इजराइल भी ईरान पर हमले कर रहा है। ईरान ने भी हमला किया है। इजराइल पर ताबड़तोड़ हमले ईरान की तरफ से किए जा रहे हैं। ईरान के यरूशलेम पर क्लस्टर बमों से हमला किया है। कुछ ईरानी मिसाइलों को इजराइल ने मार गिराया है और ऐसे में ईरान के हमलों के बाद यरूशलेम में सायरन बजे हैं।